अल्लाह ने ना हर जगह अपने महबूब के जिक्र को बुलंदी दी। सारी जिंदगी ला इलाहा इल्लल्लाह कहता रहे कोई, मुसलमान नहीं हो सकता जब तक मोहम्मद रसूलुल्लाह ना कहे सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। कलमे में भी अल्लाह ने महबूब का जिक्र साथ रखा, आजान में भी साथ रखा, नमाज में भी साथ रखा। महबूब पाक अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान ने जा बजा किया और बड़ा अनोखा अनोखा करके किया। कहीं कहा मेरे महबूब मुबश्शिर है, कहीं कहा नजीर है, कहीं कहा शाहिद है, कहीं कहा दाइये इल्लल्लाह।